आज मैं अपने उत्तराखंड से दिल्ली आया हूँ, तो बीच में गढ़ मुक्तेश्वर नाम की जगह पड़ता है। यहाँ गंगा नदी बहती है, तो यहाँ रुककर थोड़ा घूमने का सोचा। तो यहाँ मुझे ये काफी अलग अलग सामान दिखाई दे रहे हैं। तीर्थ स्थल पे जो मूल्यता दिखाई देता ही है, आपको जो पसंद वो ले सकते हैं। आगे चल के देखा तो गंगा नदी घाट नजर आ गया। माँ गंगा जी का दर्शन करके क्लॉक टावर को देख रहा था। ऑलमोस्ट हरिद्वार की हर की पौड़ी जैसी लगी। जय श्री कृष्णा।